हेलो गाइस, वेलकम टू स्मार्टेक। आज हम एक और लेके आए हैं 45,000 के बजट में पीसी, जिसमें यूज होने वाला हमारा सबसे पहला प्रोसेसर है 5600 GT, जिसमें 6 कोर 12 थ्रेड और वेगा ग्राफिक्स इनबिल्ट होता है। इसमें हमें ग्राफिक कार्ड की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। और इसके साथ में जो मदरबोर्ड है वो है 550 MA प्रो MSI का। इसके साथ में 8GB DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है, जो कि XPG की है। इसके साथ में क्रूशियल की 480GB Gen 4 SSD है। 500 वाट एंटी स्पोर्ट की पावर सप्लाई है। और इसके साथ जो कैबिनेट है वो है हमारी 3 फैन की RGB कैबिनेट। इसके साथ में एक 22 इंच का मॉनिटर भी है। इसके साथ में आपको गिफ्ट मिलने वाला है एक कीबोर्ड माउस है, और एक इंटेक्स का USB हब है, और एक है वाईफाई ब्लूटूथ डोंगल, और एक माउस पैड। और बजट जो है टोटल सिस्टम का है वो है 45,000। अगर आपको भी इस तरह का कोई भी PC बिल्ड करना है तो हमारे नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएंगे, और आप हमारे स्टोर पे विजिट भी कर सकते हो।